Hello dear children, this is Neelam Dhanwani and I'm back with next letter M. यह लेटर M है। M का साउंड होता है अपने दोनों लिप्स को बंद करके इसका साउंड निकालते हैं। एक बार आप मेरे साथ बोल के देखें। M says M says आइए कुछ वर्ड्स देख लेते हैं which starts with letter M. M is for monkey. Monkey. M is for monkey. Monkey. M is for mango. Mango. M is for mango. Mango. M is for mouse. Mouse. M is for mouse. Mouse. M is for man. Man. M is for man. Man. M is for mask. Mask. M is for mask. Mask. M is for moon. Moon. M is for moon. Moon. एक बार फिर से देखते हैं। M says M says monkey. Mango. Mouse. Man. Mask. moon. चलिए अब देखते हैं कि M को लिखा कैसे जाता है। एक स्टैंडिंग लाइन खींचनी होती है ऊपर की 3 लाइन में, फिर ऊपर की लाइन से एक स्लांटिंग लाइन और थर्ड लाइन पर टच होगा, देन थर्ड लाइन से ऊपर की लाइन तक स्लांटिंग लाइन एंड देन स्टैंडिंग लाइन। वापस से देख लें एक बार। पहले एक स्टैंडिंग लाइन, फिर ऊपर की लाइन से नीचे की थर्ड लाइन तक एक स्लांटिंग लाइन, नीचे की थर्ड लाइन से ऊपर की फर्स्ट लाइन तक स्लांटिंग, देन स्टैंडिंग। वंस अगेन, बहुत ही आसान है ये लिखना। फर्स्ट राइट अ स्टैंडिंग लाइन, देन ड्रॉ अ स्लांटिंग लाइन, back slanting line and again standing line.